हाय फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम देखेंगे काया यूथ हाइड्रो रेप्लेनिश अल्टीमेट हाइड्रेशन स्लीपिंग पैक का रिव्यू। कुछ इस तरीके की पैकेजिंग आती है काया यूथ हाइड्रो रेप्लेनिश अल्टीमेट हाइड्रेशन स्लीपिंग पैक की, और ये आता है विद एलोवेरा हाइड्रेशन हाइड्रोलॉक कॉम्प्लेक्स टू डिलीवर इंटेंस हाइड्रेशन फॉर सपल यूथफुल स्किन। क्या क्या मेंशन है इस पर ये देखते हैं। ये 45 ग्राम का पैक है और 499 रुपीज़ का MRP है इसका, और इसको परचेज़ करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ से इसको परचेज़ कर सकते हैं। क्या क्या इन्होंने बताया है कि इसको यूज़ करने से क्या क्या होगा। ये एक ओवरनाइट लीवन मास्क है, मींस आपको इसको रात में लगाना है और ओवरनाइट इसको लगे रहने देना है। और ये एक लाइट वेट मास्क है, मींस आपको स्टिकीनेस इसको अप्लाई करके नहीं होगी और ये जल्दी से एब्जॉर्ब हो जाएगा आपकी स्किन के अंदर। और ये आपकी स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगा और आपकी स्किन बाउंसी एंड यूथफुल लगेगी इसको अप्लाई करने के बाद। और इसको अप्लाई कैसे करना है ये भी इन्होंने बताया है। सबसे पहले आपको अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है और उसके बाद इसका एक अच्छा अमाउंट लेकर फेस और नेक पर लगाना है और थोड़ा सा मसाज करना है, जिससे ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए स्किन के अंदर, और इसको ओवरनाइट लगे रहने देना है जिससे अच्छे से वर्क कर सके। तो अब देखते हैं अंदर से किस तरीका का दिखता है। ये अच्छे पैकेजिंग के अंदर मिलता है आपको ये बॉटल, इस तरीके की ये बॉटल है इसकी। ये देखिए, सेम वही लिखा है जो डायरेक्शंस फॉर यूज़, जो कि हमने अभी कवर पर पढ़ा था। अब देखते हैं अंदर से किस तरीके का दिखता है ये पैक। इस तरीके की आपको सील मिलेगी, मैंने इसको यूज़ करके देख चुका है इसलिए ये ओपन है। तो इस तरीके के आपको ये पैक दिखेगा, ना ही ये वाइट है ना ही ट्रांसपेरेंट है। इसका एक अच्छा अमाउंट आपको लेना है और अपने फेस और नेक को अच्छे से पहले क्लीन कर लेना है, उसके बाद आपको अप्लाई करना है। सपोज दिस इज़ द फेस and then apply it and gently massage so that it will absorb in your skin and it will work. Leave it overnight. अब इसको ओवरनाइट हमें ऐसे ही छोड़ देना है और अच्छे से ये वर्क करेगा और आपको एक बाउंसी और हाइड्रेटेड स्किन मिलेगी इसको अप्लाई करने के बाद। तो ये था मेरा रिव्यू काया यूथ हाइड्रो रेप्लेनिश ओवरनाइट मास्क को लेकर। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।